आपको आज हम बहुत ही आला अपडेट करते हैं कि आज मैंने पहले ही बॉल के ऊपर छक्का मारा है। और ये देखिए, आप इससे पूछे बताएं किसने छक्का मारा है? बहुत आला। आप नहाने जा रहे हैं? रातू भी आ गया। देखिए हम भी जा रहे हैं नहाने। आप हमारे आजे यार तो अपने को गिल्ली हो ही गए मैं जा रहा हूं। चल जा तू नहा। ये देखिए, जा जा जल्दी जाना। ये देखिए सारे बच्चे इधर खड़े हुए हैं। तो मैंने पैसे भी जा।